एक दिन साद और महरीन जंगल में गए। चलते चलते उन्हें झाड़ियों में एक बिल्ली मिली। उन्होंने बिल्ली को प्यार किया। बिल्ली उनके आगे आगे चलने लगी और वे उसके पीछे पीछे चल पड़े। थोड़ी देर बाद वे एक नदी के पास पहुंचे। बिल्ली नदी में मछलियों को देख रही थी। फिर एक कछुआ आया और बोला, मेरे साथ आओ। वे सब कछुए के पीछे चल दिए। रास्ते में उन्हें एक बड़ा सा पेड़ गिरा हुआ मिला, जिस पर चढ़कर वे दूसरी तरफ गए। दूसरी तरफ उन्हें एक पुराना संदूक मिला। उन्होंने संदूक खोला तो उसमें एक ताज जैसी चीज मिली। उसी वक्त कुछ सिपाही प्रकट हुए, लेकिन वे दोस्ताना थे। साद और महरीन ने ताज लाकर एक खास जगह पर रखा। फिर वे बिल्ली के साथ खुशी खुशी वापस जाने लगे।